हेलो दोस्तों, एसके मेडिकल चैनल में आपका स्वागत है। यह वीडियो केवल दवाओं की जानकारी के लिए है। दवाइयाँ हमेशा डॉक्टर के परामर्श पर ही लेना चाहिए। आज मैं लेकर आया हूँ सिरप टोरेक्स मिंट। मेडिसिन की पूरी जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। साथ ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करें। यह टोर्क फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की है। कंपोजिशन की बात करें तो इसमें लिवोसिट्रिजिन डाईहाइड्रोक्लोराइड 5 mg होता है। एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg होता है। एक्शन की बात करें तो सिरप टोरेक्स मिंट दो मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है। लिवोसिट्रिजिन डाईहाइड्रोक्लोराइड एक एंटी हिस्टामिन दवा है जो शरीर से हिस्टामिन केमिकल को रोकने का काम करती है। एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड एक म्यूकोलाइटिक है जो कफ को पतला व लूज बनाती है, जिससे खांसी के बलगम को बाहर निकालना आसान हो जाता है। यूज की बात करें तो सिरप टोरेक्स मिंट का उपयोग विभिन्न प्रकार की खांसी के इलाज में किया जाता है, जैसे कि वोपिंग कफ, पोस्ट सर्जिकल कफ, ड्राई कफ, स्मोकर कफ और लंबे समय से चली आ रही खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। यह सिरप रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से कफ को पतला बनाती है, जिससे खांसने के दौरान बाहर निकाल सकें और मरीज को सांस लेने में आसानी हो सके। यह नॉन सेडेटिव कफ सिरप है। डोज की बात करें तो सिरप टोरेक्स मिंट की डोज मरीज की एज, वेट व कंडीशन पर डिपेंड करती है। नॉर्मली एडल्ट को 5 ml दिन में 2 से 3 बार खाने से पहले या बाद में दे सकते हैं। बचाव की बात करें तो हार्ट, किडनी, लीवर, प्रेग्नेंट वूमेन, एल्कोहलिक पर्सन को डॉक्टर की सलाह पर ही लेना चाहिए। 4 साल से कम एज के बच्चों में इसका उपयोग ना करें। सिरप की डोज व समय डॉक्टर के बताए अनुसार से ज़्यादा ना लें। प्राइस की बात करें तो सिरप टोरेक्स मिंट 100 ml की पैकिंग 90 रुपये की मार्केट में मिल जाएगी। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो सिर्फ टोरेक्स मिंट से कब्जी, ज़्यादा नींद आना, सिर में दर्द होना, जी मचलाना, उल्टी होना, आंखों के सामने धुंधला दिखाई देना, मुंह का सूखना आदि देखने को मिल सकते हैं। अगर ये साइड इफ़ेक्ट समय के साथ ठीक नहीं होते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। धन्यवाद।